जब दो ट्रेन पास से गुजरती है तो ये बेल वाले भाई साहब नीचे क्यों बैठ जाते हैं? इनका कोई डर नहीं, बल्कि ये साइंस को अच्छी तरह से जानते हैं। मगर कैसे? चलिए मुझे फॉलो करके ये बात को 3D एनिमेशन की हेल्प से समझो। देखो, जब दो ट्रेन अपोजिट साइड में चल रही होती है तो उनकी स्पीड लगभग डबल हो जाती है, और ट्रेन की स्पीड जितनी तेज होगी उनके पास में हवा भी उतनी ही तेज चलेगी। और जब ट्रेन के पास हवा तेज और प्रेशर लो है तो एक सक्शन क्रिएट होगा और आसपास की जो भी चीज है वो उसके अंदर खींच लेगा। और यही वो फिजिक्स है जो वो बेल वाले भैया को पता है, जिसे बर्नौलीज प्रिंसिपल कहते हैं।